ভারতীয় মৌসুম ভবন দেশ জুড়ে যে আবহাওয়ার পূর্বাভাস জারি করেছে সে এক নজরে জেনে নেওয়া যাক अगर हम आज पश्चिम दक्षिण पश्चिम मानसून की स्थिति की बात करें तो दक्षिण पश्चिम मानसून ने साउथ कुछ हिस्से साउथ अरेबियन सी के मालदीव और कोमरीन एरिया के साउथ बे ऑफ बंगाल के बचे हुए हिस्से अंडमान निकोबार द्वीप समूह के और अंडमान सी के और ईस्ट सेंट्रल बे ऑफ बंगाल के आज कवर कर लिया आप इस मैप में देख सकते हैं कि आज मानसून की रेखा कहाँ से जा रही है साथ ही अगले तीन से चार दिनों के दौरान इसके और अरेबियन सी मालदीव्स और कोमरिन एरिया में और साउथ बे ऑफ बंगाल और सेंट्रल बे ऑफ बंगाल और नॉर्थ ईस्ट बे ऑफ बंगाल के कुछ हिस्सों को कवर करने की प्रबल संभावनाएं बनी हुई हैं। साथ ही आप देख सकते हैं कि 21 मई के दौरान एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है वो ईस्ट सेंट्रल सी ऑफ कर्नाटका कोस्ट में बनने की संभावनाएं बनी हुई हैं इसके प्रभाव में 22 तारीख तक एक लो प्रेशर एरिया भी बनने की संभावनाएं बनी हुई हैं जो नॉर्थ वर्ड यानी उत्तर की तरफ बढ़ेगा और उसके इंटेंसिफाई होने की भी संभावनाएं बनी हुई हैं इसलिए आप सबसे निवेदन है कि मानसून की और उस लो प्रेशर एरिया की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हम सबसे जुड़े रहें अगर हम आज के सिंगप्टिक सिस्टम्स की बात करें तो जो पश्चिमी विक्षोभ है वो 55 डिग्री नॉर्थ और 32 डिग्री नॉर्थ के आसपास स्थित है पंजाब के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन हमारी नॉर्थ वेस्ट उत्तर प्रदेश पे भी है और वहाँ से एक ट्रफ हमारा ईस्ट बांग्लादेश तक जा रहा है आसाम के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनी हुई है और मिडल और ट्रोपोस्फेरिक लेवल्स में एक ट्रफ इन वेस्ट रिलीज भी है साउथ तेलंगाना के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है और एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन हमारी साउथ ईस्ट बे ऑफ बंगाल में है वहां से लेके कोस्टल का आंध्र प्रदेश तक एक ट्रफ भी जा रहा है इन सभी सिस्टम्स के प्रभाव में अगर हम आज के मुख्य बिंदु की बात करें तो अगले पाँच से छः दिनों के दौरान नॉर्थ ईस्ट इंडिया और सब हिमालयन वेस्ट बंगाल में भारी से बहुत भारी वर्षा जारी रहने की संभावनाएं बनी हुई हैं दक्षिण प्रायद्वीप भारत में भी अगले पाँच से सात दिनों के दौरान भारी वर्षा होने की और तेज हवाएं चलने की संभावनाएं बनी हुई हैं अगर अब हम ऊष्म लहर की बात करें तो जो पश्चिमी राजस्थान है वहां सत्रह से तेईस मई के दौरान उत्तर प्रदेश और नॉर्थ मध्य प्रदेश में सत्रह से उन्नीस मई के दौरान और जम्मू डिवीजन में सत्रह और अठारह मई के दौरान लहर के बने रहने की संभावनाएं बनी हुई हैं अब अगर हम आज के यानी सत्रह मई के पूर्वानुमान की बात करें तो आप देख सकते हैं इस मैप के दौरान कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में असम मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में आज बहुत भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है भारी वर्षा का अलर्ट एनएमएमटी, एम एम सब हिमालयन वेस्ट बंगाल मध्य महाराष्ट्र और तेलंगाना और तमिलनाडु के लिए जारी किया गया है इसमें असम मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में ऑरेंज अलर्ट की वार्निंग जारी की गई है साथ ही ऑरेंज कलर की वार्निंग सभी हिमालय वेस्ट बंगाल, बंगाल और उड़ीसा और मध्य महाराष्ट्र में भी जारी की गई है जो कि तेज हवाओं के चलने के कारण जारी की गई है जो वज्रपात की स्थिति है वो आप जैसा कि इस मैप में देख पा रहे हैं समस्त पूर्वोत्तर भारत पूर्वी भारत उत्तर भारत मध्य भारत और प्रायद्वीप भारत में आज ठंड श्रम होने की संभावनाएं बनी हुई हैं उष्ण लहर की चेतावनियां राजस्थान मध्य प्रदेश उत्तर उत्तर प्रदेश और जम्मू के लिए आज जारी की गई है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी आज भारी वर्षा की चेतावनियां जारी की गई है अठारह मई की चेतावनी आप अपनी स्क्रीन पर अब देख पा रहे हैं तो इसमें आप देख सकते हैं कि असम मेघालय के लिए बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है साथ ही साउथ इंटीरियर कर्नाटका के लिए भी बहुत भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है मध्य महाराष्ट्र और बंगाल तमिलनाडु केरल और तेलंगाना के लिए भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है इसमें आप देख सकते हैं कि मध्य महाराष्ट्र बिहार झारखंड को तेज हवाएं चलने के कारण ऑरेंज कलर की वार्निंग जारी की गई इसके अलावा आप देख सकते हैं कि लगभग लगभग समस्त उत्तर भारत मध्य भारत पूर्वी भारत पूर्वोत्तर भारत और दक्षिण प्रायदी भारत में ठंड स्ट्रोम की आज चेतावनियां जारी की गई है उष्ण लहर की चेतावनिया राजस्थान मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में जारी रहेंगी साथ हीट वेव की वार्निंग जम्मू कश्मीर के लिए भी जारी रही 19 मई के फोरकास्ट की अगर हम बात करें तो बहुत भारी वर्षा का अलर्ट उत्तर और दक्षिणी इंटीरियर कर्नाटक के लिए जारी किया गया है भारी वर्षा का अलर्ट कोस्टल कर्नाटका मध्य महाराष्ट्र तमिलनाडु केरला रायलसीमा अरुणाचल प्रदेश असम मेघालय और एस एच डब्ल्यू बी के लिए जारी किया गया है वज्रपात की चेतावनी और थंडस्ट्रॉन्ग की चेतावनियों का अलर्ट समस्त भारत के लिए गुजरात को छोड़ के जारी किया गया है इसके अलावा आप देख सकते हैं कि लहर की भी चेतावनियाँ राजस्थान मध्य प्रदेश और वेस्ट उत्तर प्रदेश के लिए जारी की गई है बीस मई की चेतावनियों की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि मध्य महाराष्ट्र नॉर्थ इंटीरियर कर्नाटका कोंकण गोवा सीके यानी कोस्टल कर्नाटका और केरला के लिए बहुत भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है तमिलनाडु और दक्षिण आंतरिक कर्नाटक और लक्षद्वीप के लिए भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है साथ ही सभी हिमालयन वेस्ट बंगाल असम मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के लिए भी भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है इसके अलावा उत्तर भारत उत्तर मध्य पूर्वी पूर्वोत्तर और दक्षिण भारत के लिए थंडस्ट्रॉम की भी चेतावनियां आज जारी की गई हैं लहर का अलर्ट खाली वेस्ट राजस्थान के लिए जारी किया गया है 21 मई की अगर पूर्वानुमान की हम बात करें तो बहुत भार, भारी वर्षा का अलर्ट मध्य महाराष्ट्र और कोंकण गोवा के लिए जारी किया गया है भारी वर्षा का अलर्ट कोस्टल कर्नाटका केरला नॉर्थ इंटीरियर कर्नाटका असम मेघालय अरुणाचल प्रदेश सब हिमालयन वेस्ट बंगाल के लिए जारी किया गया है वज्रपात और मेघ गर्जन की चेतावनियां समस्त उत्तर भारत मध्य भारत पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत और दक्षिणी प्रायदी भारत के लिए जारी की गई है उष्ण लहर की चेतावनियां वेस्ट राजस्थान के लिए जारी रही बाईस मई की चेतावनियों की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि बहुत भारी वर्षा का अलर्ट मध्य महाराष्ट्र और कोंकण गोवा के लिए जारी किया गया है भारी वर्षा का अलर्ट गुजरात कोस्टल कर्नाटका और केरला के लिए जारी किया गया है साथ ही पूर्वोत्तर में असम मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के लिए भी जारी किया गया वज्रपात की चेतावनियां उत्तर प्रदेश राजस्थान और महाराष्ट्र के लिए जारी की गई हैं वेस्ट राजस्थान में हीट वेव लगातार छठे दिन भी जारी रहेगी अब अगर हम 23 मई की बात करें तो 23 मई को भारी वर्षा का अलर्ट पूरे वेस्ट कोस्ट के ऊपर जारी किया गया है साथ ही तमिलनाडु की और अरुणाचल प्रदेश पे भी भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया वज्रपात की चेतावनियां उत्तर प्रदेश उत्तराखंड ईस्ट राजस्थान और महाराष्ट्र के ऊपर जारी रहेंगी लहर का अलर्ट भी वेस्ट राजस्थान के ऊपर जारी रहेगा